Hello class, how are you all? So class, we have already started with our syllabus of GK, okay, on last Wednesday. I hope you all have seen the video as well as you have attended, some of you have attended the classes or online class also. So beta, those who have not yet started to attend the class, I just want to say, just make sure you all attend the class, okay, or watch the video. If you are not able to watch the if you are not going to watch the video and you are not going to attend the class, how will you understood the whole the syllabus of it can be how will you understand the syllabus of class 4 GK and other subjects also, okay? So जरूरी नहीं है मैं इसके बाद नहीं कि GK या maths की only you have to attend. But you have to attend online classes of each and every subject, that is for you only na. So just try to attend all the classes, okay, and just watch all the videos that are uploaded by us, okay? So these all videos are for your benefits only, okay class? So just leaving, okay, now moving to the question, moving to our book, the GK book. So I am here with the content of the book. The content is given and the first chapter is the natural world, okay? The natural world, okay? So in natural world there are several other chapters, okay? So we have done already page number 8, that is animal kingdom, and animal kingdom already pad chuke hain aur already discuss bhi kar chuki online class mein. I hope you all understood that. And now moving next to the second page, that is where in the world, where in the world, that is page number 10, okay? So everybody just open your books, bring your pencils and eraser, okay, along with you. While you watch the video, just make sure you always have your pencil, eraser and book along with you, okay? So let's begin. Where in the world, okay? So first I'll just read out. These pictures show some of the wonders of our natural world. Read the clues and name these places. Pick your answers from the help box given on the next page, okay? So there are two pages, page number 10 and 11, and both are from the same topic. So हम अभी page number 10 और 11 दोनों करेंगे, okay? So let's start. हमें देखिए space where in the world इस chapter का जो heading है, what that means. इसका मतलब ये है बेटा कि हमें बताना है कि जिन जिन चीजों के बारे में इन्होंने मैं discuss किया है, वो कहाँ है, किस जगह पर है, या क्या चीज है, ठीक है? कहाँ है, किस कंट्री में है, किस जगह पे है, या जिस बारे में वो बता रहे हैं वो क्या चीज है, इसके बारे में बताना है, ओके? सो लेट्स बिगिन विद द फर्स्ट वन. द फर्स्ट वन इज, इट इज द लार्जेस्ट रिवर इन द वर्ल्ड इन टर्म्स ऑफ वॉल्यूम ऑफ वॉटर इट कंटेन्स. इट इज लोकेटेड इन द साउथ अमेरिका. इट फ्लोज थ्रू ब्राजील, पेरू, पार्ट्स ऑफ बोलिविया, इक्वेटर, कोलंबिया एंड वेनेजुएला, ओके? सो देखिए इन्होंने यहाँ पे क्या बताया है कि जो ये चीज है वो जिसके भी बारे में बात कर रहे हैं वो जो ये लार्जेस्ट रिवर है, ये एक रिवर है जो वॉल्यूम, मतलब वॉल्यूम मीन्स उसमें सबसे ज्यादा पानी है. वॉल्यूम ऑफ वाटर मीन्स उसमें सबसे ज्यादा पानी है, ओके? वॉल्यूम के पानी की वॉल्यूम के मुकाबले में ये सबसे बड़ी रिवर है, ओके? और ये कहां, ये रिवर कहां है? साउथ अमेरिका में, ओके? सो ये कहां, किस किस कंट्री से होके गुजरती जो ये रिवर है? आपको पता ना रिवर्स की तो कोई बाउंड्रीज नहीं होती, दे फ्लो टू वेरियस कंट्रीज, ठीक है? सो जो ये रिवर है इसका जो पानी है वो सबसे ज्यादा है, पानी के वॉल्यूम के कंपेरिजन में वर्ल्ड की लार्जेस्ट रिवर है. और ये कहां से शुरू होती है? साउथ अमेरिका में दिखती है. और वो किस किस कंट्री से होके निकलती है? ब्राजील, पेरू, पार्ट्स ऑफ बोलिविया, इक्वाडोर, कोलंबिया एंड द सिक्स्थ वन इज वेनेजुएला, ओके? सो ये अलग अलग जो कंट्री से होकर गुजरती है और लार्जेस्ट रिवर है वर्ल्ड की इन द वॉल्यूम ऑफ वॉटर. वट इज द नेम ऑफ द रिवर? द नेम ऑफ द रिवर इज रिवर अमेजन, Amazon, या Amazon या Amazon, whatever you want to say, okay? So first of all, sorry, I just forgot to write page number 10.
पेज नंबर 10 and 11 बोथ. ओके सो वी आर डिस्कसिंग अबाउट पेज नंबर 10. सो राइट डाउन द फर्स्ट आंसर दैट इज रिवर Amazon. River Amazon. Amazon नदी है एक. Okay? यहीं से जो हमारी ऑनलाइन साइट है Amazon वहां का उसका नाम लिया गया. Okay? So this is the answer of your first question. That is River Amazon. Okay? Largest river in the volume of water. The next one is question number 2. It is the highest mountain range in the world. It stretches about 2500 kilometers from west to east. Most of it lies in China, India, Nepal and Bhutan. Yes. ये सबसे highest mountain range है world का. ये world का सबसे highest mountain range है. ओके और ये कितना लंबा चौड़ा है, मतलब ये कितना लंबा है, स्ट्रेचेस मतलब वो कितना फैला है, दैट इज 2500 किलोमीटर, 2500 किलोमीटर, 2500 किलोमीटर फ्रॉम वेस्ट टू ईस्ट, वेस्ट से लेके ईस्ट तक वो 2500 किलोमीटर तक फैला हुआ है. और ये वर्ल्ड का सबसे हाईएस्ट माउंटेन रेंज है. और ये किस किस कंट्री में, मतलब किस किस कंट्री में ये आता है, चाइना इंडिया नेपाल एंड भूटान. यस हमारी कंट्री में सबसे हाईएस्ट माउंटेन रेंज कौन सी है, आई थिंक ये तो सबको पता होगा फ्रॉम क्लास 1 यू आर डूइंग दिस. यस दैट इज द हिमालयाज. जो हिमालयाज हैं दैट आर द हाईएस्ट माउंटेन रेंज इन द वर्ल्ड. सो द आंसर ऑफ योर सेकेंड क्वेश्चन इज द हिमालयाज. द हिमालयाज एच आई M A L A Y A S Himalayas. The Himalayas. Okay? The Himalayas. Okay, class? So this is the answer of your second blank. Okay? Now moving next to the third one. The third one is, it is the largest freshwater lake in the world. ये world की सबसे largest freshwater lake है by surface area. It is the largest, the coldest and the deepest. Largest, coldest and deepest. तीन चीजें इसके बारे में. Of the 5 great lakes of North America, it lies between United States and Canada. Yes, ये सरफेस के बेस पे ये वर्ल्ड की लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक है. ओके और ये जो 5 ग्रेट लेक्स हैं, जो नॉर्थ अमेरिका में जो 5 ग्रेट लेक्स हैं, उसमें से जो 5 ग्रेट लेक्स हैं नॉर्थ अमेरिका में, उसमें ये सबसे लार्जेस्ट, सबसे कोल्डेस्ट मतलब सबसे ठंडी, सबसे लार्जेस्ट में सबसे बड़ी, कोल्डेस्ट में सबसे ठंडी एंड द डीपेस्ट सबसे गहरी लेक है. व्हाट इज द नेम ऑफ दिस लेक. ओके एंड और ये किस किस कंट्री में बीच में है, दैट इज यूनाइटेड स्टेट्स ओके एंड कैनेडा. सो व्हाट इज द नेम ऑफ दिस थर्ड लेक, दिस इज लेक सुपीरियर. लेक सुपीरियर. सो राइट डाउन थर्ड वन, लेक एल ए के ई, लेक सुपीरियर एस यू पी ई आर आई ओ आर, लेक सुपीरियर. ओके सो दिस इज द आंसर ऑफ योर थर्ड क्वेश्चन और थर्ड ब्लैंक ऑफ पेज नंबर 10. द आंसर इज लेक सुपीरियर. ओके Now moving next to the fourth one. It is the highest waterfall in the world. वो ये जिस वॉटरफॉल की हम बात कर रहे हैं फोर्थ ब्लैंक्स में,
वो वर्ल्ड का सबसे हाईएस्ट मतलब सबसे ऊंचा वॉटरफॉल है जिसको हम झरना बोलते हैं. ओके जिसको हम झरना बोलते हैं वो वर्ल्ड का सबसे हाईएस्ट वॉटरफॉल है. ओके एंड इट इज ऑन द रिवर चोरन इन वेनेजुएला. और ये वेनेजुएला एक कंट्री है, वहां के जो रिवर चुरुन है उसके ऊपर है जो ये वॉटरफॉल है, वो इस रिवर चुरुन से आता है जो कि वेनेजुएला एक कंट्री में है. द वॉटर हेयर फॉल्स फ्रॉम 979 मीटर. और यहां पे जो पानी गिरता है वो पता कितनी ऊंचाई से गिरता है, इट फॉल्स फ्रॉम 979 मीटर्स. सोचिए वो कितना ऊंचा होगा, 979 मीटर से वो पानी नीचे गिरता है उस झरने से. ओके सो ये वर्ल्ड का सबसे हाईएस्ट वॉटरफॉल है और ये वेनेजुएला में एक रिवर है चुरन, उससे गिरता है. एंड द हाइट ऑफ दिस वॉटरफॉल इज 979 मीटर्स. ओके सो what is the name of this waterfall इज एंजल फॉल्स. एंजल फॉल्स. सो राइट डाउन क्वेश्चन नंबर 4. एंजल फॉल्स. Yes. So the answer of fourth is Angel Falls. A-N-G-E-L. Angel Falls. F-A-L-L-S. Falls. Okay. So this is the answer of first four blanks. The first one is River Amazon. Second, the Himalayas. Third is Lake Superior. And the fourth is Angel Falls. Okay. Now moving to the next, that is blank 5. It is the largest lake in Africa. ये अफ्रीका में सबसे बड़ी लेक है. अब ये लेक जिस लेक की बात हो रही है वो अफ्रीकन लेक है एक, और ये अफ्रीका की सबसे बड़ी लेक है. And it is bordered by Kenya, Tanzania and Uganda. और जो ये लेक है वो किस किस कंट्री के बॉर्डर पे है, केनिया, टांजानिया एंड युगांडा. ये तीन कंट्रीज हैं इसके इसके बाउंड्री पे ये लेक है, और ये जो अफ्रीका की सबसे लार्जेस्ट सबसे बड़ी लेक है. एंड व्हाट इज द नेम ऑफ दिस लेक, लेक विक्टोरिया. ओके सो ये लेक क्या है, किस तीन कंट्री से मिलती है, जो लेक विक्टोरिया है वो फर्स्ट थिंग अबाउट दिस इज द लेक विक्टोरिया के बारे में सबसे पहली चीज क्या है कि दैट इट इज द लार्जेस्ट लेक ऑफ अफ्रीका. सेकेंड, ये तीन कंट्रीज की बाउंड्रीज से लगती है, ये बाउंड्रीज को टच करती है, दैट इज केनिया, टांजानिया एंड युगांडा. एंड दीज थ्री कंट्रीज आर टच्ड बाय लेक्स, लेक विक्टोरिया. ओके सो द आंसर ऑफ योर फिफ्थ ब्लैंक इज लेक विक्टोरिया. सो राइट डाउन फिफ्थ वन, आई एम जस्ट इरेजिंग इट बेटा, यू कैन जस्ट पॉज द वीडियो एंड राइट द आंसर्स फ्रॉम देयर. Okay, but I have to continue. Okay, so the answer of the fifth blank is Lake Victoria. Lake Victoria. Okay, Lake Victoria. Lake Victoria. So this is the answer of your fifth blank. Lake Victoria, जो कि अफ्रीका की सबसे बड़ी लेक है. And the second thing is it lies or it touches the border of the three countries, that is Kenya, Tanzania and the Uganda. Okay. So now let's move to the next one. Question number 6 or blank number 6 on page number 11. And now you just turn your pages to page number 11. Okay, so now it is the largest volcano. It is the largest volcano in the world. It is on the islands of Hawaii. It rises to around 4,170 meters. Okay, above sea level and comes half of the island. Okay, ये world का सबसे largest volcano है. ठीक है, और ये कौन से आइलैंड से, किस आइलैंड पे है, हवाई. हवाई आई थिंक आप लोगों ने सुना होगा बहुत बार न्यूज वगैरह में. ओके सो ये एक सबसे पहली चीज इस वॉल्केनो के बारे में, जिस वॉल्केनो की आप बात कर रहे हैं, जिसके बारे में हमें बताया जा रहा है
दैट इट इज द वर्ल्ड का सबसे लार्जेस्ट वॉल्केनो है, एंड द सेकेंड वन इज ये कौन से आइलैंड पे है, हवाई। ठीक है, ये दो चीजें। द थर्ड वन इज द वेरी इंपॉर्टेंट थिंग कि जब वो वॉल्केनो उभरता है या चढ़ता है तो वो कितने मीटर, सॉरी जो ये वॉल्केनो वो कितना मीटर ऊंचा है, जो ये वॉल्केनो है बहुत ऊंचे ऊंचे होते होंगे अपने डिस्कवरी चैनल्स में या नेशनल ज्योग्राफी वगैरह में देखा होगा कि जो ये वॉल्केनोज होते हैं वो बहुत ऊंचे ऊंचे होते हैं। ओके, सो जो ये वॉल्केनो है इस कितना ऊंचा है, 4170 मीटर। द हाइट ऑफ दिस वॉल्केनो इज 4170 मीटर, ओके, अबव फ्रॉम द सी लेवल एंड कम्स हाफ ऑफ द आइलैंड, और इसमें आधा से ज्यादा जो आइलैंड है वो समा जाता है। ओके, सो ये वर्ल्ड का लार्जेस्ट वॉल्केनो है और ये कौन से आइलैंड पे है, हवाई। ओके, सो इसका नाम क्या है, मौना लोआ। ओके, मौना लोआ, नेम ऑफ द आइलैंड इज मौना लोआ। सो द आंसर ऑफ द सिक्स वन इज मौना लोआ, एम ए यू एम ए, मौना लोआ, एल ओ ए, मौना लोआ। सो द नेम ऑफ द लार्जेस्ट वॉल्केनो इन द वर्ल्ड, व्हाट इज द नेम ऑफ द, अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए व्हाट इज द नेम ऑफ द लार्जेस्ट वॉल्केनो ऑफ द वर्ल्ड एंड व्हिच इज द लार्जेस्ट वॉल्केनो ऑफ द वर्ल्ड, यू विल राइट डाउन मौना लोआ। ओके, सो दिस इज द आंसर ऑफ योर ब्लैंक नंबर सिक्स, दैट इज मौना लोआ। ओके, एम ए यू एन ए, मौना लोआ, एल ओ ए, लोआ। क्लियर? सो नाउ मूविंग टू द नेक्स्ट वन। ओके, दीज आर टू माउंटेन रेंजेस दैट रन पैरेलल टू द बे ऑफ बंगाल एंड द अरेबियन सी कोस्ट। ओके, दे आर सेपरेटेड बाय द लॉन्ग नैरो कोस्टल लैंड्स। ओके, जो जिस माउंटेन रेंजेस की बात कर रहे हैं वो बे ऑफ बंगाल और अरेबियन सी। ओके, जैसे आपने बुक में देखिए बेटा, इसके बगल में इंडिया का मैप बना हुआ है, सो दैट मीन्स वी आर टॉकिंग अबाउट अवर ऑन कंट्री, दैट इज इंडिया। ओके, सो ये क्या बता रहे हैं कि अगर आपको मैप याद हो इंडिया का, बे ऑफ बंगाल जो कि बांग्लादेश के नीचे है, अरेबियन सी इधर, जो ये है, जो ये टू माउंटेन रेंजेस है, ये बे ऑफ बंगाल और अरेबियन सी कोस्ट होते हैं, उनके पैरलर है, एंड दे आर सेपरेटेड बाय लॉन्ग नैरो कोस्टल लैंड्स। कोस्टल लैंड्स होते हैं जो समुद्र के इलाके, सॉरी जो समुद्र के किनारे होते हैं उनको हम कोस्टल लैंड्स बोलते हैं। ओके, और इनको अलग, ये अलग कैसे होते हैं, जो समुद्र में कोस्टल लैंड्स हैं उसकी वजह से एक दूसरे से दूर है, जो ये माउंटेन रेंजेस है बिल्कुल एक दूसरे के, ये माउंटेन बिल्कुल एक दूसरे के पैरेलल चलते हैं। ओके, और ये बे ऑफ बंगाल और अरेबियन सी के कोस्ट पे हैं, एंड और वो सेपरेट किस वजह से हैं, जस्ट बिकॉज ऑफ द कोस्टल लैंड्स। ओके, हमारे जो साउथ का पोर्शन है उसमें कोस्टल लैंड्स है ना, आपने अगर मैप देखा होगा इंडिया का। ओके, सो ये क्या है, ईस्टर्न एंड वेस्टर्न घाट्स, ईस्टर्न एंड वेस्टर्न घाट्स। व्हाट इज द नेम ऑफ दिस माउंटेन रेंज, ईस्टर्न एंड वेस्टर्न घाट्स, द नेम ऑफ दिस माउंटेन रेंज इज ईस्टर्न एंड वेस्टर्न घाट्स। सो राइट डाउन क्वेश्चन नंबर सेवन, इज ईस्टर्न, ई ए एस टी ई आर एन, ईस्टर्न एंड ए एन डी एंड वेस्टर्न बी डब्ल्यू ई एस टी ई आर एन, वेस्टर्न घाट्स, जी एच ए टी एस घाट्स। ओके, सो दिस इज द आंसर ऑफ योर ब्लैंक नंबर सेवन, दैट इज ईस्टर्न एंड वेस्टर्न घाट्स। Okay, so make sure you all write the correct spelling of each and every blank. Okay, so this was your answer number seven. Okay, so I'm just going to dictate one more time all the answers up to six, up to five to seven. So the answer of fifth blank was Lake Victoria. वो क्या थी, अफ्रीका की लार्जेस्ट लेक है और वो थ्री कंट्रीज केन्या, युगांडा एंड टैंजानिया के बॉर्डर को टच करती है।
द सेकेंड वन इज मोनालोआ द वर्ल्ड लार्जेस्ट वॉल्केनो. ओके ये वर्ल्ड का लार्जेस्ट वॉल्केनो है दैट इज मोनालोआ. एंड द नेक्स्ट सेवेंथ वन इज ईस्टर्न एंड वेस्टर्न घाट्स ये टू माउंटेन रेंजेस है दैट रन पैरेलल टू बे ऑफ बंगाल एंड अरेबियन सी. ओके दीज टू माउंटेन रेंजेस दे रन पैरेलल टू बे ऑफ बंगाल एंड अरेबियन सी और ओके सो दे आर ईस्टर्न एंड वेस्टर्न घाट्स. ओके सो द आंसर ऑफ फिफ्थ सिक्स एंड सेवेंथ इज हियर. आई होप यू हैव रिटन इट एंड इफ यू वॉन्ट टू राइट जस्ट पॉज द वीडियो एंड राइट योर आंसर्स. ओके क्लास नाउ मूविंग नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट. द रिवर फ्लोज थ्रू चाइना इंडिया एंड बांग्लादेश. अब हम जिस रिवर की बात कर रहे हैं वो किस किस कंट्री में फ्लो करती है बह के जाती है. चाइना इंडिया एंड बांग्लादेश ये थ्री कंट्रीज की बात हो रही है. जो ये रिवर है ये तीन कंट्रीज में बहती हुई जाती है. स्टार्टिंग फ्रॉम द हिमालयन माउंटेन्स इट फ्लोज फ्रॉम और देखिए जिस रिवर की बात कर रहे हैं वो कौन कौन सी तीन कंट्री हमारी इंडिया और इंडिया चाइना एंड बांग्लादेश ये तीन कंट्रीज में से जा रही है. और ये स्टार्ट कहा सकते हैं स्टार्टिंग फ्रॉम द हिमालयन माउंटेन्स वो हिमालय से निकलती है. इट फ्लोज अराउंड 2900 किलोमीटर बिफोर इट मीट्स द रिवर गंगा इन बांग्लादेश. और वो हिमालय से निकलती है जो ये रिवर है ये हिमालय से निकलती है और ये 2900 किलोमीटर बहती है उसके बाद बांग्लादेश में जाके ये गंगा रिवर से जो हमारी रिवर गंगा है उससे मिलती है. ओके सो व्हाट इज द नेम ऑफ दिस रिवर. रिवर ब्रह्मपुत्र सबसे लॉन्गेस्ट रिवर है ना. ओके तो हमारी इंडिया की सबसे लॉन्गेस्ट रिवर का रिवर ब्रह्मपुत्र है ना. सो देखिए हमें एटलीस्ट बेटा आई नो द जीके इज लिटिल बिट डिफिकल्ट देन द अदर सब्जेक्ट्स बट जस्ट मेक श्योर यू नो अबाउट योर कंट्री एटलीस्ट यू नो अबाउट योर कंट्री ना. सो देखो इसमें क्वेश्चन में देखिए इंडिया इंडिया चाइना एंड बांग्लादेश दिस रिवर फ्लोज फ्रॉम इंडिया चाइना एंड बांग्लादेश ये तीन कंट्रीज से निकलती है और ये स्टार्ट कहां से होती है फ्रॉम हिमालयन रेंजेस ये हिमालय से स्टार्ट होती है और वो 2900 किलोमीटर का सफर तय करने के बाद वो बांग्लादेश में जाके रिवर गंगा से मिलती है. एंड द नेम ऑफ दिस रिवर इज रिवर ब्रह्मपुत्र. ओके सो आई एम जस्ट राइटिंग द आंसर हियर क्वेश्चन आंसर नंबर एट. रिवर ब्रह्म पुत्र स्पेलिंग ऑफ ब्रह्मपुत्र इज क्योंकि मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट दे मेक मिस्टेक्स इन दिस राइटिंग स्पेलिंग ऑफ ब्रह्मपुत्र. सो द स्पेलिंग ऑफ ब्रह्मपुत्र इज बी आर ए एच एम ए पी यू टी आर ए ब्रह्मपुत्र. ओके रिवर ब्रह्मपुत्र. ओके सो दिस इज द आंसर ऑफ योर क्वेश्चन नंबर एट. रिवर ब्रह्मपुत्र द लॉन्गेस्ट रिवर ऑफ इंडिया एंड इट फ्लोज थ्रू चाइना बांग्लादेश एंड इंडिया एंड आफ्टर कवरिंग द डिस्टेंस ऑफ 2900 किलोमीटर्स इट मीट्स द रिवर गंगा इन बांग्लादेश. ओके सो दिस इज द आंसर ऑफ योर क्वेश्चन नंबर एट रिवर ब्रह्मपुत्र. ओके नाउ मूविंग नेक्स्ट टू द क्वेश्चन नंबर नाइन. दिस इज द लार्जेस्ट आइलैंड इन द वर्ल्ड इट्स सरफेस लाइज मोस्टली बरेड अंडर अ ह्यूज आइस शीट इन द नॉर्थ अटलांटिक ओशियन इट इज अ पार्ट ऑफ डेनमार्क. यस ये वर्ल्ड का लार्जेस्ट आइलैंड है. ओके और जो इसका जो मोस्टली हिस्सा है वो एक आइस शीट मतलब बर्फ से ढका हुआ है बर्फ की चादर बिछी हुई है जिसको हम आइस शीट बोलते हैं. ए नॉर्थ अटलांटिक ओशन ये अटलांटिक ओशन में है. ओके सो और ये डेनमार्क का एक पार्ट है. ओके सो बेटा ये वर्ल्ड का लार्जेस्ट आइलैंड है और इसका जो मोस्ट ऑफ द पोर्शन ऑफ दिस आइलैंड इज कवर्ड अंडर द ह्यूज शीट ऑफ
आइस, ये आइस शीट से ढका हुआ है एंड इट इज ऑल्सो पार्ट ऑफ डेनमार्क. डेनमार्क एक कंट्री है, उसका पार्ट है. एंड वट इज द नेम ऑफ दिस आइलैंड? द नेम ऑफ दिस आइलैंड इज ग्रीनलैंड. द नेम ऑफ दिस आइलैंड इज ग्रीनलैंड. ओके, सो इसकी दो बातें जो हमें याद रखनी है, तीन बातें. वर्ल्ड लार्जेस्ट आइलैंड. ओके, इफ द क्वेश्चन कम्स विच इज द वर्ल्ड लार्जेस्ट आइलैंड एंड नेम द वर्ल्ड लार्जेस्ट आइलैंड, दैट इज ग्रीनलैंड. ओके, सेकेंड क्वेश्चन कैन बी नेम द वर्ल्ड लार्जेस्ट आइलैंड दैट इज कवर्ड विद, मोस्टली कवर्ड विद आइस शीट, दैट इज अगेन ग्रीनलैंड. एंड इसकी जो थर्ड चीज थी कि ये एक डेनमार्क एक कंट्री है, उसका पार्ट है. ओके, एंड दिस आइलैंड इज इन नॉर्थ अटलांटिक ओशियन. नॉर्थ अटलांटिक ओशियन. सो द नेम ऑफ दिस आइलैंड इज ग्रीनलैंड. So the name of this island is Greenland. Greenland. Green, Greenland. Land. Okay, Greenland. So this is the answer of your question number 9 or blank number 9. Okay, class. So. The next one is 10th blank, blank number 10. The depth of this ocean is more than the height of Mount Everest. So now we are discussing about an ocean. अब हम एक किसी ocean के बारे में discussion कर रहे हैं, और जो ocean इसकी जो गहराई है वो Mount Everest की height से भी ज्यादा है. Okay, so Mount Everest की जो height है, सोचो ये ocean उतना गहरा है. ओके, उससे भी उतना नहीं, उससे भी ज्यादा गहरा है. इट ऑल्सो कंटेन्स मारिना ट्रेंच विच इज द डीपेस्ट ओशियन ट्रेंच इन द वर्ल्ड. इसमें मैरिना ट्रेंच है जो कि सबसे गहरा ट्रेंच है वर्ल्ड का. ओके, सो ये दिस इज द नेम ऑफ दिस ओशियन इज पैसिफिक ओशियन. जो पैसिफिक ओशियन है, कैन यू इमेजिन द डेप्थ ऑफ दिस पैसिफिक ओशियन इज मोर देन द हाइट ऑफ माउंट एवरेस्ट. जो माउंट एवरेस्ट सबसे K2 जो हमारी है, उससे भी इसकी जो गहराई है उससे भी ज्यादा है. इस ओशन की गहराई माउंट एवरेस्ट से भी ज्यादा है, और इसने जिसमें वर्ल्ड का लार्जेस्ट ट्रेंच है जो मैरीना ट्रेंच, वो इस ओशन में है. एंड व्हाट इज द नेम ऑफ दिस ओशन? द नेम ऑफ दिस ओशन इज पैसिफिक ओशन. द नेम ऑफ दिस ओशन इज Pacific Ocean. So write down the spelling. P-A-C-I, Pacific, F-I-C, Pacific Ocean. O-C-E-A-N, Ocean. So the name of this, ocean is Pacific Ocean. Okay? So these are the answers of your last three blank, 8, 9 and 10. The answer of 8th blank is River Brahmaputra, which is the longest river in the India, and it flows through China, India and Bangladesh, and after covering the distance of 2900 kilometers, it meets with Ganga, River Ganga in Bangladesh. And the second one is the world largest island. The world ka sabse largest island hai, wo kya hai? Greenland. Okay? Aur ये इसका जो मोस्ट ऑफ द पोर्शन ऑफ दिस ग्रीनलैंड इज कवर्ड विद आइस एंड इट इज इन नॉर्थ अटलांटिक ओशियन. ओके, द नेक्स्ट वन इज ये पैसिफिक ओशियन, दिस इज द डीपेस्ट ओशियन. ओके, एंड द डेप्थ ऑफ दिस ओशियन इज मोर देन द हाइट ऑफ माउंट एवरेस्ट. ओके, सो दिस वॉज योर पेज नंबर 10 and 11, वेयर इन द वर्ल्ड एंड class. Just make sure you learn all the pages whatever we discuss in our classes. Okay, so saath saath aap beta learn karte rahenge, that will be easy for you. Okay, so now this was our page number 10 and 11. Okay, now there is a tidbit is also given in the last. Do you know how the Dead Sea got its name? The water of Dead Sea is so salty that no living being can survive in it. So there are no seaweeds, plant or fish in it. Okay, so a Dead Sea, I think you have heard.
सो डेड सी एक ऐसा सी है, एक ऐसा समुद्र है. डेड सी का मतलब ये नहीं है कि जो उसमें जाता है वो उसमें मर जाता है, दैट डजंट मीन दैट. डेड सी मीन्स ये सी है, इसका पानी इतना सॉल्टी है. आपको पता है कि समुद्र का पानी सॉल्टी होता है, खारा होता है जिसको हम बोलते हैं. सो इतना सॉल्टी है, इतना मतलब अदर देन अदर ओशियंस इसका वाटर कुछ ज्यादा ही सॉल्टी है. जस्ट बिकॉज ऑफ दैट कि कोई भी इसमें लिविंग बींग, प्लांट या फिर इसमें सर्वाइव नहीं कर सकते. इतने सॉल्टी वाटर में कोई भी लिविंग बींग, लिविंग बींग्स में कोई भी एनिमल, सी एनिमल्स और फिश और किसी भी तरह का प्लांट इसमें सर्वाइव नहीं कर सकता. सो दैट्स वाई दिस सी इज गिवन एज द नेम डेड सी. ओके, सो दिस वॉज अवर पेज नंबर 9 and 10, चैप्टर नंबर 2, वेयर इन द वर्ल्ड. So in the next class we will discuss our next topics. Okay, so till then class, so have a great day.